الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء. معزز حاضرین, اللہ تعالی ہم سب لوگوں کے جملہ عبادات, نماز, روزے, قیام, صیام, صدقہ و خیرات اور تمام نیک اعمال کو قبول فرمائے اور اس کا اجر جزیل عطا فرمائے. سورہ یونس, سورہ ہود اور سورہ یوسف. سورہ یونس ختم ہو چکی ہے, سورہ ہود بھی ختم ہو چکی ہے الحمدللہ, اور سورہ یوسف کی ابتدا ہو چکی ہے. میں نے سورہ یونس کی ایک آیت کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے, آیت کا ایک ٹکڑا پیش کیا ہے, اور اسی پر انشاءاللہ وقت ختم ہو جائے گا. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا, انما مثل الحیات الدنیا, کہ اے میرے بندو, اے لوگو سنو, یہ دنیاوی زندگی کی جو مثال ہے, کمائن پانی جیسی ہے, انزلناہ من السماء, جسے ہم آسمان سے نازل کرتے ہیں, دنیاوی زندگی کی مثال اس پانی جیسی ہے جسے ہم بارش کی شکل میں آسمان سے نازل کرتے ہیں. بارش ہوتی ہے آسمان سے, زمین بارش کے پانی کو اپنے اندر جذب کر لیتی ہے, سمو لیتی ہے اپنے اندر, اور اس سے مختلف قسم کے نباتات, پیڑ پودے, ساگ سبزیاں, پھل فروٹ پیدا ہوتے ہیں جس سے انسان کھاتے ہیں, انعام جانور چوپائے کھاتے ہیں. بارش ہوتی ہے تو دیکھیے زمین چاروں طرف لہلہا اٹھتی ہے, سرسبز و شاداب, کتنا خوش اور کتنا خوبصورت اور کتنا حسین, دل ربا اور دل کو لبھانے والا منظر ہوتا ہے, جہاں پر ساگ سبزیاں, پیڑ پودے, اس طرح کی ہریالیاں نظر آئیں, دل کو کتنا سکون ملتا ہے, کتنا اچھا لگتا ہے دیکھتے ہوئے. کسان سوچتا ہے کہ اب تو ہماری کھیتیاں لہلہا اٹھی ہیں, فصل کی کٹائی کا وقت آ چکا ہے, وہ اب اسے کاٹنے کے لیے منصوبے بناتا ہے, تیاریاں کرتا ہے اس فصل کو کاٹنے کے لیے. اللہ فرماتا ہے کہ رات اور دن کے کسی لمحے میں, کسی گھڑی میں ہم اپنی طرف سے عذاب نازل کر دیتے ہیں, اور کسان کا جو یہ خواب ہے کہ اس کی کھیتیاں لہلہا رہی ہیں, کٹنے کے بالکل قریب ہو چکے ہیں, پک چکی ہیں, تیار ہو چکی ہیں, کاٹنے کے لیے تیاری کر رہا ہے, ہماری طرف سے عذاب آتا ہے اور اس کی کھیتیاں سب سوہا ہو جاتی ہیں, سب ختم ہو جاتی ہیں. کسان کے سارے خواب, اس کے سارے ارمان ٹوٹ جاتے ہیں, چکنا چور ہو جاتے ہیں. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے کسان کی مثال دی ہے, بارش کی مثال دی ہے اور کھیتیوں کی مثال دی ہے, کہ جس طرح بارش نازل ہونے کی شکل میں کھیتیاں اور زمین یہ سب سرسبز و شاداب ہو جاتے ہیں, بارش کے پانی کو زمین جذب کر لیتا ہے اور اس سے نباتات اگتے ہیں, اور کسان جو ہے اپنے فصلوں کی کٹائی کے لیے تیاری کرتا ہے, مگر ہماری طرف سے دن اور رات کے کسی حصے میں عذاب پہنچتا ہے اور اس کے تمام خوابوں کو چکنا چور کر دیتا ہے. ایسے ہی دنیا کے اندر لوگ ہیں کہ وہ اپنے بچوں کی پرورش کرتے ہیں. ماں باپ کتنے ارمانوں کے ساتھ اپنے بچوں کی پرورش کرتے ہیں. کوئی بچہ ذہین ہو جاتا ہے تو اس کے تعلق سے اس کے روشن مستقبل کا سپنا دیکھتے ہیں, میرا بچہ بڑا ہوگا, یہ کرے گا, یہ بنے گا, اور وہ بچہ کامیابیاں اس کے قدم چومتی ہیں, تمام طرح کی ڈگریاں اور عہدے اور منصب بھی حاصل کر لیتا ہے. جا
जब फल काटने का वक्त आता है वो बच्चा किसी हादसे का शिकार हो जाता है। मां बाप बचपन से उस बच्चे के ताल्लुक से एक उम्मीद एक ख्वाब देख रहे हैं, मेरा बच्चा बड़ा होगा, मेरा सहारा बनेगा, मेरी उम्र जब ढल जाएगी तो बुढ़ापे की लाठी बनेगा मेरा बच्चा। और यही बच्चा जब कामयाबियां उसके कदम चूमने लगती हैं किसी हादसे का, अपनी मौत का शिकार हो जाता है। और इस तरह के बेशतर मनाजिर बेशतर वाकया सामने आ चुके हैं। एक साहब अपने बच्चे की तालीम तरबियत डॉक्टर बनाना चाहते थे, हमारे यहां का वाकया है। बच्चे की को पढ़ाने के लिए तमाम तरह के उन्होंने उपाय किए, यहां तक कि अपने जमीन और जायदाद को भी बेच डाला और बच्चे को चीन चाइना भेजा। बच्चा गया वहां से डिग्री लेकर के आया, बॉम्बे के अंदर तकरीबन 3 या 4 महीने प्रैक्टिस भी की। और 3-4 महीने जैसे ही गुजरे खबर आई, रिपोर्ट आई कि डॉक्टर साहब क्लिनिक के अंदर मुर्दा पड़े। अल्लाह, फल काटने का वक्त आया, मां बाप की आरजुएं उनके ख्वाब पूरे होने का वक्त आया, अल्लाह अकबर, अल्लाह ने अपनी गिरफ्त में ले लिया, अल्लाह ने अपनी तरफ बुला लिया ऐसे शख्स को। इसी तरह की ये दुनिया की मिसाल है। और उसके चंद महीनों के बाद वो बाप भी उसके गम में चल बसा। अल्लाह अकबर, खत्म, दुनिया की सारी रंगीनियां खत्म, सारे सपने सारे ख्वाब चंद लम्हों के अंदर फना के घाट उतर गए। अल्लाह फरमाता है, मेरे बंदो, दुनिया की मिसाल बिल्कुल ऐसे ही है, इस दुनिया की रंगीनियों में मस्त मत हो जाना। मैंने तुम्हें अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, मैंने तुम्हें अपनी ख्वाहिशात को दुनिया के अंदर पूरा करने के लिए नहीं कि तुम जाकर के अपनी ख्वाहिशात दुनिया के अंदर पूरा करो, अपनी मनमानियां करो, जो चाहो आजाद होकर के रहो फिरो, नहीं, बल्कि मेरी इताअत और फरमाबरदारी करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की कसम, इस दुनिया की हैसियत, इस दुनिया की वैल्यू अल्लाह के नजदीक मच्छर के पर। बॉम्बे के अंदर तकरीबन 3 या 4 महीने प्रैक्टिस भी की और 3-4 महीने जैसे ही गुजरे खबर आई, रिपोर्ट आई कि डॉक्टर साहब क्लिनिक के अंदर मुर्दा पड़े। अल्लाह, फल काटने का वक्त आया, मां बाप की आरजुएं उनके ख्वाब पूरे होने का वक्त आया, अल्लाह अकबर, अल्लाह ने अपनी गिरफ्त में ले लिया, अल्लाह ने अपनी तरफ बुला लिया ऐसे शख्स को। इसी तरह की ये दुनिया की मिसाल है। और उसके चंद महीनों के बाद वो बाप भी उसके गम में चल बसा। अल्लाह अकबर, खत्म, दुनिया की सारी रंगीनियां खत्म, सारे सपने सारे ख्वाब चंद लम्हों के अंदर फना के घाट उतर गए। अल्लाह फरमाता है, मेरे बंदो, दुनिया के लिए तैयारी करता है मगर हमारी तरफ से दिन और रात के किसी हिस्से में अजाब पहुंचता है और उसके तमाम ख्वाबों को चकनाचूर कर देता है। ऐसे ही दुनिया के अंदर लोग हैं जो अपने बच्चों की परवरिश करते हैं। माँ बाप कितने अरमानों के साथ अपने बच्चों की परवरिश करते हैं। कोई बच्चा जहीन हो जाता है तो उसके ताल्लुक से उसके रोशन मुस्तकबिल का सपना देखते हैं, मेरा बच्चा बड़ा होगा, ये करेगा, ये बनेगा। और वो बच्चा कामयाबियां उसके कदम चूमती हैं, तमाम तरह की डिग्रियां और ओहदे और मनसब भी हासिल कर लेता है। जब फल काटने का वक्त आता है वो बच्चा किसी हादसे का शिकार हो जाता है। मां बाप बचपन से उस बच्चे के ताल्लुक से एक उम्मीद एक ख्वाब देख रहे हैं, मेरा बच्चा बड़ा होगा, मेरा सहारा बनेगा, वो खत्म हो जाते हैं। किसान के सारे ख्वाब उसके सारे अरमान टूट जाते हैं, चकनाचूर हो जाते हैं। इस आयते करीमा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसान की मिसाल दी है, बारिश की मिसाल दी है और खेतियों की मिसाल दी है कि जिस तरह बारिश नाजिल होने की शक्ल में खेतियां और जमीन ये सब सरसब्ज और शादाब हो जाते हैं, बारिश के पानी को जमीन जज्ब कर लेता है और उससे नबातात उगते हैं और किसान जो है अपने फसलों की कटाई के लिए तैयारी करता है, मगर हमारी तरफ से दिन और रात के किसी हिस्से में अजाब पहुंचता है और उसके तमाम ख्वाबों को चकनाचूर कर देता है। ऐसे ही दुनिया के अंदर लोग हैं जो अपने बच्चों की परवरिश करते हैं। मां बाप तो उसके रोशन मुस्तकबिल का सपना देखते हैं, मेरा बच्चा बड़ा होगा, ये करेगा, ये बनेगा। और वो बच्चा
कामयाबियां उसके कदम चूमती हैं, तमाम तरह की डिग्रियां और ओहदे और मनसब भी हासिल कर लेता है। जब फल काटने का वक्त आता है वो बच्चा किसी हादसे का शिकार हो जाता है। मां बाप बचपन से उस बच्चे के ताल्लुक से एक उम्मीद एक ख्वाब देख रहे हैं, मेरा बच्चा बड़ा होगा, मेरा सहारा बनेगा, मेरी उम्र जब ढल जाएगी तो बुढ़ापे की लाठी बनेगा मेरा बच्चा। और यही बच्चा जब कामयाबियां उसके कदम चूमने लगती हैं किसी हादसे का, अपनी मौत का शिकार हो जाता है। और इस तरह के बेशतर मनाजिर बेशतर वाकया सामने आ चुके हैं। एक साहब बच्चे की को पढ़ाने के लिए तमाम तरह के उन्होंने उपाय किए, यहां तक कि अपने जमीन और जायदाद को भी बेच डाला और बच्चे को चीन चाइना भेजा। बच्चा गया वहां से डिग्री लेकर के आया, बॉम्बे के अंदर तकरीबन 3 या 4 महीने प्रैक्टिस भी की, और 3-4 महीने जैसे ही गुजरे खबर आई, रिपोर्ट आई कि डॉक्टर साहब क्लिनिक के अंदर मुर्दा पड़े। अल्लाह, फल काटने का वक्त आया, मां बाप की आरजुएं उनके ख्वाब पूरे होने का वक्त आया, अल्लाह अकबर, अल्लाह ने अपनी गिरफ्त में ले लिया, अल्लाह ने अपनी तरफ बुला लिया ऐसे शख्स को। इसी तरह की ये दुनिया की मिसाल। और उसके मेरी मिसाल तो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक मुसाफिर सफर कर रहा हो, चलते चलते थकावट की वजह से वो कहीं आराम करना चाह रहा है, दरख्त के नीचे बैठ गया, लेट गया आराम के लिए, और फिर उठ करके वो सफर के ऊपर चल पड़ा है। मेरी मिसाल बिल्कुल ऐसे ही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के एक मार्केट में जा रहे हैं, देखा कि एक बकरी का बच्चा मरा हुआ कनकटा पड़ा है, बकरी का एक बच्चा मरा हुआ है, ऐबदार है, उसका कान कटा हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे के कान को पकड़ करके उठाया और कहा, मेरे साहबा, तुम में से किस कौन शख्स है जिसे जो इसे 1 दिरहम में खरीदेगा, 1 दिरहम के अंदर। साहबे किराम ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक तो बकरी का कोई अगर यह जिंदा भी होता तब भी हम 1 दिरहम में इसे खरीदने वाले नहीं थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो अल्लाह के नजदीक इस दुनिया की हैसियत इस मरे हुए बकरी के बच्चे जो आयदार है इससे भी हकीर है इस दुनिया की हैसियत अल्लाह के नजदीक। और यही वजह है कि अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह ने दुनिया की मिसाल दी है, कहा दुनिया ये जानिया औरत की तरह है। कैसे? जानिया औरत की तरह, कि ये दुनिया किसी के साथ वफा नहीं करती, जैसे एक जानिया औरत आज किसी और के साथ है, कल किसी और के साथ, अगले दिन किसी और के साथ है, वो किसी एक आदमी से वफा नहीं करती। जानिया औरत किसी एक आदमी के ऊपर वफा नहीं, किसी एक आदमी के पास नहीं रहती। आज किसी के पास है ताकत तो कल किसी के पास कुव्वत रहेगी, कल किसी के पास हुकूमत रहेगी। देखिए रातों रात ओहदे पलट खत्म होते जा रहे हैं, कुर्सियां छिन जा रही हैं रातों रात। पाकिस्तान के अंदर क्या हुआ? किसी को खबर थी कि इमरान साहब ऐसे ही रातों रात गायब हो जाएंगे और शहबाज साहब चले आएंगे। अल्लाहु अकबर, ये अल्लाह के पुत्र, ये दुनिया है। इसीलिए हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला ने कहा करते थे, जब कभी तन्हाई में होते थे तो कहते थे कि ऐ दुनिया, मैंने तुम्हें तलाक बाइन दे रखी है, तलाक बत्ता दे रखी है मैंने तलाक बाइन, बत्ता जानते हो, ये ऐसी तलाक है कि अगर आदमी दे ले तलाक बत्ता तो फिर मियां भी अपनी मर्जी से कहीं शादी कर लें, फिर 2-4-10 साल गुजर जाने के बाद उन दोनों में भी अनबन हो जाए और नाचाती ना इत्तेफाकी हो जाए, और फिर वो शौहर भी तलाक दे दे, फिर इद्दत गुजारने के बाद ये उस शौहर के लिए हलाल हो सकती है, वो एक अलग मैटर है। मगर इस दुनिया की हकारत पर अली बिन अबी तालिब फरमा रहे हैं कि आए दुनिया, तू मुझे धोखा नहीं दे सकती, तू मुझे अपने फरेब में नहीं ला सकती, तुम अपनी तमाम रहनाइयों और खुशनुमा चीजों के साथ तुम मुझे धोखा नहीं दे सकती है, मैं जानता हूं तू कितनी हकीर है। आज मुसलमान इसी दुनिया के पीछे पड़े हुए हैं। देखिए आंध्र प्रदेश में देखिए, कर्नाटका के अंदर देखिए, और दीगर तमाम सूबों के अंदर देखिए मुसलमानों की क्या हालत है। अल्लाहु अकबर, बहुत अफसोस और इंतहाई अफसोस होता है। अगर के अपनी दुनिया बनाने के अंदर मस्त हैं, कोई लाए अमल नहीं, कोई मंसूबा नहीं, कोई फिक्र नहीं कि हमें
आने वाले दिनों में हमें किन सूरत हाल का सामना हो सकता है। अल्लाह ताला हमें नेक समझ और नेक अमल की तौफीक अता फरमाए और इस दुनिया की हकारत को अपने नज़र में अपनी निगाह में रखने की तौफीक अता फरमाए और हमारे दिलों से अल्लाह तो इस दुनिया की तमाम रानाइयाँ दुनिया की तमाम रंगीनियाँ हमारे दिलों से ख़त्म कर दे। अल्लाह ताला हमें नेक समझ और नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। अकूलु लकुम मा तस्मऊन व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व अस्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुनिया की हकारत को अपने नज़र में अपनी निगाह में रखने की तौफीक अता फरमाए और हमारे दिलों से अल्लाह तो इस दुनिया की तमाम रानाइयाँ दुनिया की तमाम रंगीनियाँ हमारे दिलों से ख़त्म कर दे। अल्लाह ताला हमें नेक समझ और नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। अकूलु लकुम मा तस्मऊन व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व अस्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।